सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, माँ कश्चित् दुख भाग भवेत्। आज हम जीवनचर्या विज्ञान में टूथपेस्ट से हानि इस विषय में जानकारी लेंगे। दांतों को अधिक चमकाने के लिए टूथपेस्ट में कुछ ऐसी चीजें मिलाई जाती है जिनसे दांतों के ऊपर प्रकृति द्वारा लगाई पॉलिश शीघ्र नष्ट हो जाती है। इससे दांतों में पानी लगने लगता है तथा दांत कमजोर हो जाते हैं। ब्रश से मसूड़े खुल जाते हैं जिससे उनमें साग सब्जी फंस जाती है तथा दांत हिलने लग जाते हैं। ब्रश को यदि गर्म पानी से न धोआ जाए तो ब्रश में नीचे मैल जम जाता है। एक व्यक्ति द्वारा भी उसी का बार बार प्रयोग करने पर दांतों में पायरिया आदि रोग हो जाता है। ऐसी दशा में भिन्न भिन्न रोगों से ग्रस्त तथा भिन्न भिन्न प्रकृति वाले अनेक व्यक्ति एक ही ब्रश का प्रयोग करें तो रोग उत्पन्न हो जाने में संशय ही नहीं है। इस प्रकार केवल शारीरिक हानि ही नहीं होती अपितु आर्थिक हानि भी होती है, क्योंकि टूथपेस्ट तथा ब्रश में एक व्यक्ति के लिए कम से कम 10 रुपए प्रति मास खर्च हो तो 5 व्यक्ति वाले परिवार में एक वर्ष में 600 रुपए का खर्च बढ़ेगा। इस पर एक सज्जन ने कहा कि क्या जरा जरा सी बातों पर विचार करते हैं। मैंने उनके इस कटाक्ष का उत्तर देते हुए उनके मध्यम श्रेणी के परिवार में इसी प्रकार के 2000 रुपए का फालतू खर्चा निकाल कर दिखाया। बाद में कहा कि आप अपने देश, नगर तथा पड़ोस के गरीबों की और असहाय विधवा स्त्रियों की सहायता नहीं करते। इतना ही नहीं, अपने वृद्ध माता पिता तथा विधवा बहन की भी सहायता नहीं करते और इसमें कारण बताते हो कि हमारी आमदनी सीमित है। आपको शर्म आनी चाहिए। इन फालतू 2000 रुपयों की सहायता से विधवा बहन की लाज बचानी चाहिए। मेरे इस प्रकार हित तथा युक्तियुक्त प्यार भरी फटकार सुनकर उन सज्जन को अपनी भूल समझ में आ गई और वे अपनी बहन की तथा माता पिता की सहायता करने लगे। पाठकों से यह निवेदन है कि इस हितकारी दूरदर्शी आर्थिक हानि लाभ के दृष्टिकोण को खूब गंभीरता से समझ ले, क्योंकि इन छोटे छोटे फालतू खर्चों की चर्चा जगह जगह ग्रंथ में की गई है। जहां बड़े नगर में दातुन न प्राप्त हो वहां आयुर्वेदिक हानिरहित लाभप्रद मंजन को भी प्रयोग किया जा सकता है। वे भी टूथपेस्ट की अपेक्षा कम खर्चीले होते हैं तथा गरीबों को रोजगार देने वाले हैं। शुद्ध मिट्टी से भी दांत भली भांति साफ हो जाते हैं। इति शुभम भवतु।